हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू आवर चैनल। हमारे चैनल का नाम है फाइंड योरसेल्फ। कैसे हैं आप लोग? कैसे जा रहे हैं आप लोगों के दिन? मेरा नाम गौरी है। मैं यूएसए से आप लोगों के साथ यहाँ व्लॉग्स के थ्रू जुड़ती जा रही हूँ। काफ़ी सारे लोगों ने ये क्वेश्चन पूछा है कि मैं कौन हूँ, कहाँ से हूँ। तो मेरे चैनल का नाम है फाइंड योरसेल्फ। मेरा नाम गौरी है और मैं इस चैनल पे अपने डेली व्लॉग्स, अपनी लाइफस्टाइल, अपने रूटीन्स और अपने घर से रिलेटेड, अपनी फैमिली से रिलेटेड जो भी आए दिन में हम लोग करते हैं, वो प्यारी प्यारी सी छोटी छोटी सी चीज़ें और छोटी छोटी सी खुशियाँ मैं आप लोगों के साथ शेयर करती जा रही हूँ। इस चैनल पे ओवरऑल आपको सब कुछ देखने को मिलेगा। यस, मुझे अच्छा लगता है। मैं अपनी छोटी छोटी खुशियाँ आप लोगों के साथ बांटती जा रही हूँ। अगर हम लोग दुखी हुए होते हैं या बीमार होते हैं, वो भी मैं आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। कहते हैं ना कि बांटने से वो चीज़ें कम हो जाती हैं मुश्किल वक्त में, और जब खुशी का माहौल होता है तो ज़्यादा लोगों के साथ बांटो तो खुश पड़ती है। इसीलिए तो ये एक प्यारा सा रूटीन है। जैसे कि सुबह का टाइम है, बच्चे गए हैं स्कूल, बच्चों के डैडी गए हैं जॉब पे, बच्चों के दादाजी सो रहे हैं। तो बेसिकली ये है कि अभी सुबह का टाइम है, मैं फ़्रेश हो गई थी तो मैंने सोचा मैं घर की क्लीनिंग वगैरह कर देती हूँ। तो रूम ऑर्गेनाइज़ कर दिया है, यहाँ पे बच्चों के रूम को अच्छे से सेटअप कर दिया है और अब मैं जाऊँगी लंच की प्रिपरेशन करूँगी। सबसे पहले मेरी प्रायोरिटी यही रहती है कि मैं हमेशा सबसे पहले बेड बना के रख देती हूँ। बच्चे जब आएंगे तो रूम एकदम क्लीन क्लीन दिखता है, बहुत अच्छा लगता है और आपको भी एक मन में एश्योरिटी हो जाती है कि आपकी एक काम हो गया है। आज मुझे बहुत सारे काम करने हैं। वहाँ पे मेरे कपड़ों का भी पाइल्ड अप पड़ा है, उसे भी घड़ी करना है। साथ में मुझे कॉस्को भी जाना था, पर देखते हैं अभी क्या होता जाता है वन बाय वन। चलिए चलते हैं दूसरे काम की ओर। घर जब यूज़ में आता है तो बहुत सारी चीज़ें इधर उधर हो जाती हैं, स्पेशली जब बच्चे रहते हैं ना जिन घरों में, उनमें तो हमेशा ही आपको ऐसे ही दिखेगा, मैसी वगैरह सब कुछ। बच्चे खेलते हैं, खेलने के बाद यहीं कहीं छोड़ देते हैं चीज़ों को, बहुत मैसअप हो जाता है। अपने घर का ध्यान हम नहीं रखेंगे तो कौन रखेगा? बस यही वाला फंडा है मेरा भी। ये बाहर जाने के शूज़ हैं जो प्रिशा बाहर खेलती है।
ये भी सफाई हो गई, ठीक कर दिया। आईपैड तो यहीं रहेगा चार्जिंग के लिए। प्रिशा का स्कार्फ है, जो ये एक्चुअली मेरा स्कार्फ है। मैंने कल रात को प्रिशा को बांधा था क्योंकि प्रिशा के कल बाल धोए थे, उसने यहीं पे छोड़ दिया। ये रिमोट है, रबो पे प्रिशा की चोटी का, सिर्फ रिमोट को छोड़ के चलती। भगवान, मैंने सोचा लंच बनाने के लिए जाऊं, उससे पहले मैं थोड़ा सा अपना YouTube से रिलेटेड कुछ काम कर लेती हूँ। टाइम कहाँ निकल जाता है पता ही नहीं पड़ता सीरियसली। वो कवर निकल गया लैपटॉप का। सच्ची में मैं एक बात बताती हूँ। अभी इतने दिनों से ना बार बार मौसम ऊपर नीचे होने की वजह से ना मुझे थोड़ी सी सर्दी सी हो गई है। नाक चोक है और गला एकदम सूखा सूखा सा फील हो रहा है। आई नो, घबराने की कोई बात नहीं है, ये कोई कोविड वगैरह नहीं है। ये मौसम इतनी बार ऊपर नीचे हो रहा है कि तबीयत ही थोड़ी ख़राब हो गई है। एक्चुअली हुआ ये कि हम लोग जो अभी बर्थडे पार्टी में गए थे ना, इससे पिछला वाला जो व्लॉग मैंने डाला उसमें जो हम लोग बर्थडे पार्टी में गए थे संडे के दिन से, तब से प्रिशा की तबीयत थोड़ी बहुत ख़राब होनी शुरू हुई। उसके बाद प्रिशा 2-3 दिन से सो नहीं पा रही थी और वो मेरे पास ही सो रही थी। अब ऑफ कोर्स बच्चों का ध्यान रखते रखते हम मम्मियों की भी तबीयत थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो ही जाती है। वो तो थैंक गॉड आदि को मैं अपने पास में ही सुला रही थी। और मैं जब भी किसी से बात कर रही हूँ ना तो कोशिश यही कर रही हूँ कवर करके या तो खांसूँ या फिर नाक वगैरह वो करती रहूँ, ड्रेन करती रहूँ। पर हुआ ये कि आज बहुत ज़्यादा कमज़ोरी फील हो रही है तो मैंने अभी दवा ली है, एक लिक्विड दवा ली है। अगर मुझे और थोड़ा सा वो लगेगा कि मेरे से सहन नहीं होगा ये बॉडी पेन और ये सब, तो मैं गोली ले लूँगी। वो तो अच्छा है कि मुझे कोई फ़ीवर नहीं आया है। फ़ीवर आ जाता है तो डेंजर साइन होता है। चलिए मैं थोड़ा सा अपना यूट्यूब का काम करती हूँ, उसके बाद थोड़ी देर में आप लोगों को फिर कैचअप करती हूँ। यार पता है हुआ क्या है कि अभी लैपटॉप पे बैठी हुई थी ना, तो वैसी कमज़ोरी तो है ही सही और हल्की हरारत भी है। पर मुझे लगता है कि वो जो मैंने लिक्विड दवा ली थी ना सुबह के टाइम पे, अभी उसका असर ख़त्म हो गया है। पर अभी हाल मैंने सोचा कि मैं लंच करूँ उससे पहले मैं दवा ले लेती हूँ। एक्सीडरिन 250 मिलीग्राम ले रही हूँ मैं, ये वाली। इससे मुझे काफ़ी आसानी हो जाएगी।
सर दर्द भी जो हो रहा है वो भी हट जाएगा, हल्की हरारत या बॉडी पेन कुछ भी हो रहा है ना वो भी ख़त्म हो जाएगा। और मैंने सोचा यहाँ पे लंच करने के लिए जाऊँ, उससे पहले नेल्स भी काट लेती हूँ, नाखून। मुझे ना लंबे और बड़े नाखून बिल्कुल पसंद नहीं है, पर स्पेशली जब वो नाखून में जो मैल भर जाता है, बाप रे, वो तो बहुत ही डेंजर और बहुत ही गंदा लगता है सीरियसली। मैंने तो कितने सारे पता है बड़े बड़े लोगों को भी देखा है, वो भी पता है अपने नाखून वगैरह सब बराबर से ट्रिम करके नहीं रखते। ट्रिम करके रखना चाहिए, या तो ट्रिम करके रखो या पूरी तरह से टेक केयर करो। अगर टेक केयर नहीं कर पाते हो तो भैया ट्रिम कर लो, क्योंकि उसके अंदर जो मैल भराता है और उससे जो इन्फेक्शंस होते हैं ना, दैट जस्ट टू मच, हमारे लिए भी हानिकारक। और जो आपके आसपास जो छोटे छोटे बच्चे या कोई और इंसान हो जिसकी इम्यून सिस्टम अच्छा ना हो ना, उसे भी प्रॉब्लम दे सकता है। और ऑफ कोर्स गंदगी भरी होगी नाखून के अंदर, आप उसी हाथ से बार बार खाओगे, इधर उधर टच करोगे, जस्ट डेंजरस एंड अनहाइजीनिक। मुझे तो बिल्कुल पसंद ही नहीं है। तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आता है कि कोई नाखून काटते हुए इधर उधर घूम रहा है और पूरे घर में नाखून ही नाखून कर रहा है। इसीलिए एक जगह पर बैठ के ढंग से नाखून काट लिए जाए और उसके बाद सब सोर के अच्छे से एक जगह पे करके उसे फेंक दिया जाए। एक्चुअली ये बेसिक मैनर्स में भी आता है। चलिए फिर यहाँ पे नाखून काट चुके हैं, अब जाती हूँ लंच की प्रिपरेशन करती हूँ। मैं भी खाती हूँ और पापा जी को भी देती हूँ। कितनी देर लगी नाखून काटने में? हाँ, कितनी देर लगी? बिल्कुल भी नहीं। नाखून भी कट गए और इकट्ठे भी कर लिया, अब इसे फेंक देते हैं। चलिए बाबरे, लंच हो गया। सोच रही हूँ यहाँ पे थोड़ी सी देर आंखें बंद करके लेटती हूँ और साथ में अपना बिग बॉस भी कैचअप कर लेती हूँ। बच्चों के आने का टाइम हो जाएगा, अभी बच्चों को आने में हार्डली कुछ 25 मिनट है। 2:05 हो रहे हैं या 2:10, ऐसा कुछ हो रहा है टाइम। तो मैंने सोचा थोड़ी सी देर लेट लेते हैं, बच्चे आएंगे तब तक तो टाइम नहीं मिलेगा। बच्चों के दादाजी खाना खा के सो रहे हैं। थोड़ा सा बिग बॉस लगा लेती हूँ, क्या पता वो देखते देखते ही नींद आ जाए। जितनी देर देखा जाएगा देख लूँगी, उसके बाद सो जाऊँगी। थोड़े 5-10 मिनट भी अगर लेट ली ना तो आँखों को आराम मिल जाता है, सर दर्द थोड़ा कम होएगा। तबीयत ठीक नहीं है तो बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है आज तो। मौसम एकदम साफ साफ है पर ठंडा बहुत हो गया बाहर। मेरा गला फिर से बैठ गया है, जैकेट वगैरह पहन ही रखा है। बच्चों को लेने के लिए जा रही हूँ। मेरी नाक इतनी बैठ गई है ना,
दवा ली है, थोड़ी सी आंखें लगने वाली थी मेरी, गला बैठ गया। जो सर चढ़ रहा था वो थोड़ा सा ठीक हुआ है, नहीं तो हेडेक हो रहा था। एक्चुअली क्या होता है ना, नाक में कंजेस्शन होता है ना, तो ये सर दर्द भी होने लगता है, यहाँ पे साइनस का प्रॉब्लम होने लगता है। मैंने वही सोचा चलो दवा ली है, ठीक है, अभी अच्छा लग रहा है। तो फिलहाल अभी टाइम हुआ है तो बच्चों को लेने के लिए जा रही हूँ। और बिग बॉस ना हार्डली मैंने कुछ 10 से 5-7 मिनट देखा होगा। उसके बाद हुआ ये कि मेरी आंख लग गई थी, फिर मैंने सोचा चलो आके कैचअप करती हूँ, पहले बच्चों को ले आती हूँ या फिर रात को कैचअप करूंगी। तो अभी बच्चों को लेने के लिए जा रही हूँ और ट्रैफिक बहुत बढ़ गया है। Preparing you guys for your pink dress to wear. I don't know. Is it something related to Valentine's Day? I think. Yeah. Is it? Yeah, we had to make a cereal. Why? How about your teacher? She's not telling you anything? No, it's only this. Well, we need to wear pink up. We have to wear hearts. Yeah. We should do like this. I need to speak to mom. Good job. Go, Prisha. So, how was your day, Adi? Oh! I told you Prisha put paint a little bit. What is it? Yes. How did she do that? I don't know. I told her, be careful where you're putting your paint. Yeah. She also put one of my hands too. And my elbow. Did you take off from hell? Yeah, I told Prisha to try it. Do this side. Wait, you got some of that too? What is that? Look at that folding. Hey guys. Yes, ma'am. Right, Daddy? Yeah. चलिए जी, दोनों बच्चों को तैयार कर दिया, अच्छे से बॉडी लोशन लगा के, नए कपड़े पहना के, तेल लगा के, आदि का चश्मा भी इधर है, उसे भी धोने के लिए डाल दूंगी। प्रिशा का हेयर क्लिप उसे उसकी जगह पे रख देते, नहीं तो सुबह प्रॉब्लम होगी ढूंढने में। बाकी सब कुछ यहाँ पे रेडी है। अब जाती हूँ किचन की तरफ। एक्चुअली क्या हुआ ना कि आज मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है, तो क्रैंकीनेस बहुत हो रहा है मुझे। तो मैंने सोचा बच्चों को स्नैक टाइम दूँ, उससे पहले नहला देती हूँ। तो बच्चे भी बोल रहे थे मुझे कि ना वेयर इज आवर स्नैक्स तो दिया ही नहीं मैंने स्किप कर दिया। तो मैंने यही सोचा पहले बच्चों को नहला देती हूँ। अभी नहलाने का काम हो गया, दिन के उजाले में, नहीं तो अंधेरा हो जाता है। पता नहीं क्यों आज बहुत क्रैंकी सा मूड हो रहा है, बिल्कुल मन नहीं लग रहा है काम पे। अभी देखती हूँ बच्चों के डैडी के लिए और दादाजी के लिए क्या बना रहा है। बच्चों के लिए तो मैं खिचड़ी बना रही हूँ और अपने लिए भी खिचड़ी बना रही हूँ अभी, बिल्कुल सिंपल सी। चलिए, यहाँ पे सारा सामान हो गया, रख दिया है। अब जाती हूँ किचन की तरफ। So cute, Prisha. Yeah. और गाइस अभी हाल बच्चों का दूध वगैरह सब हो गया है। होल्ड ऑन। बच्चों का दूध वगैरह सब हो गया था। मैंने ना घी चढ़ा दिया एक्चुअली गैस के ऊपर। अभी वो बन जाएगा तब मैं उसे बर्नी में खाली करूँगी। और हाँ, रियल क्विक में ना प्रिशा आप लोगों को अपनी प्यारी सुंदर सी पेंटिंग दिखाना चाहती है। देयर यू गो। I made it by myself. I did. ये प्रिशा ने बनाई है इतनी सुंदर पेंटिंग। प्रिशा, what did you made it over here? So this is a sunset, and then this is sand, and this is the sun. And these are birds and an umbrella. Then this is a tree, and mommy made this tiny plane. ये तो प्रिशा ने ये जो बनाई है पेंटिंग, होल्ड ऑन प्रिशा, ये जो पेंटिंग बनाई है ये इसने बनाई है सैंड ओवर हियर। यहाँ पे सन बनाया है, साथ में ये छोटे छोटे से पक्षी उड़ रहे हैं यहाँ पे। दिस वन इज लिटिल अम्ब्रेला। ये छोटा सा अम्ब्रेला बनाया है।
और ये पाम ट्रीज बनाए हैं और यहाँ छोटा सा एक एरोप्लेन बनाया है। तो ये प्रिशा ने बनाई है इतनी सुंदर सी पेंटिंग। एक्चुअली ये जो प्लेन बनाने का आइडिया ना वो मेरा था, मैंने इसको बोला कि मैं बना देती हूँ, तो मैंने एक छोटा सा प्लेन बना दिया यहाँ पे। बाकी ये पूरी शेडिंग और ये सब कुछ कलर कॉम्बिनेशन वगैरह ना सब प्रिशा ने कराया। वो याद है हम लोग वहाँ गए थे डॉलर ट्री, तो वहां से मैं कैनवस खरीद के लाई थी। प्रिशा को कैनवस और उसके ऊपर पेंटिंग करना, आर्ट्स करना, सुंदर सुंदर पिक्चर्स बनाना बहुत पसंद है। पहले भी मैं आप लोगों के साथ बहुत सारे शेयर कर चुकी हूँ। प्रिशा ने इतने प्यारे प्यारे बनाए हैं। और दूसरी एक और पेंटिंग प्रिशा ने बनाई है ये वाली। तो ये वाली पेंटिंग के अंदर इसने क्या क्या बनाया? प्रिशा, कैन यू एक्सप्लेन दिस पेंटिंग? This is like the stars. These are cactuses and trees. These great thingies are rocks. And this is the moon and this is star. वाओ, ये इतनी प्यारी पेंटिंग है। इसके अंदर इसने बनाया है, यहाँ पे कैक्टस बनाए हैं, यहाँ पे ट्रीज बनाए हैं, हवा से उड़ रहे हैं, साथ में यहाँ पे अंधेरा बताया है, इसके अंदर मून बताया है और जो स्टार्स हैं वो गिर रहे हैं। ये रात का और शाम का जो गोधूली बेला होती है ना, वो वाला टाइम इसने बनाया है। इतना खूबसूरत पेंटिंग सच्ची में यार। ये दोनों पेंटिंग पता है बच्चों के डैडी ने और मैंने, हम दोनों ने संभाल के रखी है। ये इतनी खूबसूरत पेंटिंग्स है प्रिशा की बनाई हुई। प्रिशा, कैन यू कम ओवर हियर? ये प्रिशा ने बनाई है इतनी सुंदर पेंटिंग। आई लव यू। ये वाली, ओह आई लव यू, मेरी छोना ने बनाया है। मुझे पता पड़ गया है इसकी ये जो पेंटिंग बनाने का हुनर है ना, मुझे समझ में आ गया है कि ये बहुत अच्छे से बना सकती है और मैं इस चीज़ को बिल्कुल प्रमोट करूंगी। बच्चों के डैडी ने भी मुझे बोला है कि इसे प्रमोट करना है बहुत ज़्यादा। तो ये बहुत अच्छी चीज़ है, डेफिनेटली मैं इस पे काम करूंगी। मेरी चिकली ने इतनी प्यारी बनाई है। ये प्रिशा मुझे कब से बोल रही थी कि आप लोगों के साथ शेयर करूं और आज मैंने शेयर कर ही लिया। चलिए, इसकी पेंटिंग को संभाल के रखती हूँ और जो मैंने किचन में घी चढ़ाया हुआ है उस घी को बर्नी में खाली करती हूँ। एक्चुअली बन गया है, बस वो थोड़ा सा ठंडा हो जाए फिर उसके बाद उसे बर्नी में भर के रख दूंगी। तो चलिए गाइस, आज का ये व्लॉग इतना ही। मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट व्लॉग में जल्दी, और यानी कि कल के व्लॉग में जल्दी, इन अ सेंस कल के व्लॉग में। आई होप, मैंने दवा ले ली थी, उसका असर हो गया तो थोड़ा अच्छा लग रहा है, नहीं तो आंखें वगैरह इतनी जल रही थी जब बच्चे आए थे तब। इसीलिए आदि, वेयर आर यू गोइंग?